हमारे दर्शक देख रहे हैं संपदा चैनल पर रेल इंजन जो कोयले से चलता था। ये हाईवे के ठीक बगल में रखा है, जो बनारस रेलवे स्टेशन के उसमें है। और इधर काशी जो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र जी मोदी का संसदीय क्षेत्र है, यहाँ पर आज भी यादों के रूप में ये रेल डिब्बा जो कोयले से चलता था अंग्रेजों के ज़माने का, ये रेल इंजन है।